हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज जहाँ हम घूमने जाते हैं वहाँ पे एक पटाखा फूटा। पंछी पेड़ में बैठे हुए थे, इतने फिर वो पटाखा फूटती उड़ गए। इतने सारे थे, ऐसे ऐसे करके चक्कर लगा रहे थे। देखने में बड़ा मस्त आ रहा था। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं। तो रहनी है। तो गाइस आपने देख ही लिया होगा कितने सारे पंछी ऐसे करके घूम रहे थे, उड़ भी रहे थे। इतने सारे थे, मैं तो देख कर मेरे को वाओ कितने सारे। मैंने कहा आप लोगों को भी शेयर करते हैं, ऐसे आपको शेयर करो और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जो नए हो सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।